Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I am Dr. Iram Siddiq and I am working as assistant professor at Department of Psychiatry, Behavioral Sciences, DHQ Hospital, Faisalabad Medical University, Faisalabad. Student, today we will discuss the topic of communication skills and counseling skills. As you all people know that communication skills are very much important in our daily day-to-day activities, not only for our daily routine but also with the specific doctor-patient relationship. So technically, I will guide you people what are the communication skills, what kind of communication skills we are using, and how you can shape your communication skills. So this is a skill which we can learn with time, and it will very helpful for us while you are a third year student. So when you are in your wards, this skill will help you in communicating with your patients. So the section 1 of your chapter deal with the communication skills, counseling skills, informational care, crisis intervention, breaking bad news, and doctor patient relationship. Basically, these all are non pharmacological interventions. Communication is a process by which information is exchanged between individuals through a common system of symbols, signs, or behavior. So there are certain areas of human communication, intrapersonal, अपने आप से बात करना, अपने आप से सवाल करना और खुद ही जवाब देना. This is the intrapersonal communication. Yes, this is normal, and we cannot say that at certain psychiatric disorders, you know, there are some other problematic behaviors also. Then the self talk, we can say that is pathological, but usually intrapersonal communication is normal. The interpersonal communication between the two persons, the message when you are responding to a person, giving message and receiving feedback. There are some small group communications, organizational communication when communication is circulated throughout the organization from the higher person to the lower person. There is public communication when you are communicating a large mass or to a speaker or and speak to the audience. And the mass communication, as we all know, this is the era of mass communication, this is the era of social media. So this is the communication through or mediated through audio video means are the mass communication. Basically, when we are talk about communication, it has broadly divided into two types, verbal communication and non-verbal. So verbal communication includes all the information we impart, gather using the patient language, writing. In our overall communication, the verbal part is 35% and non-verbal is 65%. So the communication in the form of written information is also a written way communication. When you are writing an application to your teacher, so you are communicating your purpose of leave or your some problem to your teacher or senior in the form of writing. So communication is also in the way of writing all. The non-verbal communication includes all the information that we convey, gather using gestures, facial expressions, eyeballs ki movement, face ki jo gestures hote hain, body gestures jo hote hain, these all when we are talking to a person, to hamari sari jise kehte hain na labo lehja, this is non-verbal communication. Jo aap baat kar rahe ho, that is verbal. So this comprises about 65% of total communication and it comprises of both static and dynamic cues. So you are seeing a communication model on your screen which is showing that there is a sender and there is a receiver. So sender is sending information in the form of a medium which is verbal, non-verbal, and receiver is decoding the information which is receiving from the sender. And receiver on the other hand is saying and giving feedback to the sender, and the both things are interconnected. You can see all the boxes, these are interconnected. The medium uses your verbal or non-verbal communication while you are asking a question in the form of sender, and decoder is replying you back in your answering the your what, when, why questions. So the tool that can be employed to make this communication effective and skillful are attending and listening, active listening, and verbal techniques. Basically, being doctors, the basic communication skill you required is the skill of listening. If you are listening your patient in an effective way,
then you are able to communicate your patient in an effective way. So in verbal communication, there are linguistic cues, use of words, and there are paralinguistic cues. वर्ड्स तो वो हैं जो हम सारे अल्फाज बोलते हैं, लेकिन जो पैरालिंग्विस्टिक क्यूज हैं वो आपको, जो आप टाइम लेते हैं, वॉल्यूम आपका, ओके, अच्छा, आहा, ये जो वर्ड्स की साउंड्स हैं ये पैरालिंग्विस्टिक क्यूज हैं। इसके अलावा आपकी आवाज का, कहीं किसी को गुस्से से कहना, तेज आवाज में बोलते हैं, किसी से आपने रिक्वेस्ट करनी आप थोड़ा धीमा बोलते हैं, पॉज लेते हैं बीच में अगर किसी को समझा रहे हैं, तो दैट फ्लुएंसी इज द पैरालिंग्विस्टिक क्यूज अलोंग विद द दीज साउंड्स विच यूजुअली वी आर गिविंग व्हेन वी आर रिस्पॉन्डिंग अ पर्सन। सो वर्बल टेक्निक्स आर बेसिकली क्वेश्चनिंग, फनलिंग, पैराफ्रेजिंग, सेलेक्टिव रिफ्लेक्शन, एम्पथी, empathy building and checking for understanding. Basically questioning is when you are asking a question, taking history, this is the questioning. What funneling is basic? You people have seen funnel in your daily lab experiences. The funnel is the broader area at above and lowering down the narrow one area. So funneling is when you have taken all the history towards a diagnosis, you are making a diagnosis. So you are funneling the information from a broader way to a narrow towards a diagnosis. And paraphrasing is what you are paraphrasing the patient's history. Like patient आपको बता रहा है कि मुझे सर में दर्द होता है या मेरे टांगों में दर्द है और ये दर्द इतने अरसे से है, इस जगह होता है, इसकी शिद्दत इतनी है। Paraphrase का मतलब है कि आप उसको उसके पीछे रिपीट करते हो, जैसे कि आप पेशेंट से बात करते हुए उसी की बात को रिपीट कर दो, कि जैसे कि आपने मुझे बताया कि आपके सर में भी दर्द है, आपकी टांगों में भी दर्द है, इसके अलावा आप मुझे बताए और क्या मसला है, दैट इज पैराफ्रेजिंग। एंड सिलेक्टिव रिफ्लेक्शन, जब आप उसके किसी पेनफुल एरिया पर रुक के सिलेक्टिवली रिफ्लेक्ट करते हो कि आपको पेशेंट एक पेन की हिस्ट्री दे रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो आप रुक के उसकी कि अच्छा आपने मुझे बताया कि आपके इसी से में दर्द है, तो ये आपने क्या किया, आपने उस एरिया को सिलेक्ट करके उस पर रिफ्लेक्ट बैक किया। एम्पथी आपका एक वर्ड है जो कि आपकी आगे कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत यूज होगा। तो बेसिकली एम्पथी इज के आप के पेशेंट के साथ अंडरस्टैंड करें उसकी पेन को, उसकी तकलीफ को। इट इज अ डिफरेंट वर्ड फ्रॉम सिंपथी। बेसिकली इन सिंपथी यू आर जस्ट सुपरफिशियल फीलिंग कि आपको पेशेंट की तकलीफ के ऊपर ये होगा कि हाँ पेशेंट को ये मसला है, बट इन एम्पथी यू आर पुट योर फीट इन टू अनदर्स शूज इज एम्पथी, कि आप अंडरस्टैंड करें उसकी उसकी जगह खुद को रख के सोचें कि अगर ये तकलीफ आप पे आती तो आप कितना महसूस करते हैं। सो एम्पथी बिल्डिंग इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन एनी रिलेशनशिप एंड स्पेशली फॉर डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप। एंड चेकिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग, कि आप पेशेंट को जो है वो जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हो वो चेक करें उसको समझ आ रही है। एंड द नॉन वर्बल कम्युनिकेशन अमंग, जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो कहते हैं ना कि मतलब आवाज, तो बात तो तुमने ठीक की है लेकिन तुम्हारा लहजा ठीक नहीं था, सो दैट इज अ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, कि आप किसी को घूर रहे हो, किसी को बात करते हुए साथ में आप उसके जेस्चर्स ऐसे दे रहे हैं एंगर वाले, तो अगले पर्सन को समझ लग जाती है ना कि आप एंगर भी शो कर रहे हो। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में कुछ स्टैटिक क्यूज होते हैं, जैसे कि आपने जो कपड़े पहने हैं, अगर ग्लासेस, ज्वेलरी कोई कैरी की हुई है, आपकी फिजीक जो है, ये स्टैटिक क्यूज हैं, ये चेंजेबल नहीं है, ठीक है। वो एक पर्सन के नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में उसके ये सब अटायर भी आ जाता है ना, तो ये दीज आर द स्टैटिक क्यूज, बट जो डायनामिक है, जो चेंजेबल है, दैट इज योर पोस्चर, योर बॉडी मूवमेंट्स, योर जेस्चर्स, योर आई कॉन्टैक्ट, योर आई मूवमेंट, your face, facial expressions, the tone and the pitch of your voice. So these are the dynamic cues throughout the presentation, throughout the lecture. You can change your body movements, your gestures, your eye contact, your movements, your expressions, your tone. जहाँ पे कोई important बात हो तो pause दे के, जैसे आप बहुत loud कह सकते हो, कहीं unimportant पे आप उसको routine में गुजार सकते हो। So the non-verbal communication जो होती है changeable होती है। So there are some factors which are known to obstruct effective communication, like lack of exclusive communication, a preoccupied or anxious doctor. अगर एक डॉक्टर खुद परेशान बैठा है ना, तो वो इन्फॉर्मेशन गैदर पेशेंट से ठीक तरह से नहीं कर सकेगा।
तो ऑकवर्ड और अनकंफर्टेबल सीटिंग, ये भी आपकी जो है ना ऑब्स्ट्रक्ट कर सकती है कम्युनिकेशन को. लैक ऑफ अटेंशन टू द नॉन वर्बल क्यूज ड्यूरिंग एक्टिव लिसनिंग. यू आर लिसनिंग योर पेशेंट बट यू आर नॉट गिविंग अटेंशन टू द नॉन वर्बल क्यूज ऑफ योर पेशेंट. ऑफेंसिव रिमार्क्स और वैल्यूज जजमेंट्स ऑन पार्ट ऑफ द डॉक्टर. हमेशा याद रखें, बीइंग डॉक्टर यू शुड बी नॉन जजमेंटल इन योर असेसमेंट. फ्रीक्वेंट इंटरप्शन हो रही हैं आपको, या आपने सिलेक्टिव पार्ट लिसन कर लिया है और बाकियों को अहमियत नहीं दी, तो ये सब चीजें ऑब्स्ट्रक्ट करती हैं इफेक्टिव कम्युनिकेशन को. सो इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो है उसको इम्प्रूव कैसे किया जा सकता है, कौन से फैक्टर्स इम्प्रूव कर सकते हैं. यूज ऑफ मिनिमल प्रॉम्प्ट्स, सिट स्क्वेयरली इन रिलेशन टू द पेशेंट, ओपन बॉडी पोजिशन इन रिलेशन टू द पेशेंट. आपके राइट हैंड पे हो सीटिंग में, ओपन पोजिशन में बैठा हो पेशेंट भी, आप भी, ताकि आप पेशेंट को अच्छे से ऑब्जर्व कर सकें. लीन स्लाइटली टूवर्ड्स द क्लाइंट, चेयर पे बैठे हैं लेकिन थोड़ा सा झुके पेशेंट की तरफ, ताकि उसको पता चले आप उससे बात कर रहे हो. आई कॉन्टेक्ट रीजनेबली मेंटेन, आई कॉन्टेक्ट करें लेकिन ये नहीं कि नजरें गाड़ के बैठ जाए पेशेंट के ऊपर. नो, आई कॉन्टेक्ट रीजनेबली. आप चेंज भी करें अपनी आई मूवमेंट्स को, कुछ अगर राइटिंग नोट्स ले रहे हैं तो कुछ उस पर लिखें, कुछ पेशेंट को देखें. अगर आप बिल्कुल नहीं आई कॉन्टेक्ट करेंगे दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल, एंड बिल्कुल ही देखते रहना दिस इज ऑल्सो नॉट एक्सेप्टेबल. रिलैक्स वाइल लिसनिंग, सो यू शुड कीप योर सेल्फ रिलैक्स. लिसन फॉर मैसेज कॉन्टेंट, लिसन फॉर फीलिंग्स, रिस्पॉन्ड टू द फीलिंग्स एंड नोट ऑन द पैरालिंग्विस्टिक एंड नॉन वर्बल क्यूज. सो ऑल दीज फैक्टर्स विल इम्प्रूव योर कम्युनिकेशन. वी हैव 7 C's फॉर द इफेक्टिव कम्युनिकेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल द कम्युनिकेशन शुड बी कम्प्लीट, इट शुड बी कंसाइज, इट शुड बी कंसिडरेशन, इट शुड बी कंक्रीट, इट शुड बी कर्टसी, इट शुड हैव क्लैरिटी एंड इट शुड हैव करेक्टनेस. सो ऑल दीज 7 C's, दीज कैन इम्प्रूव योर कम्युनिकेशन. जो भी कोई इफेक्टिव कम्युनिकेशन, वो मैसेज इफेक्टिव होता है जो कि कंप्लीट हो, कंसाइज हो, उसकी कंसिडरेशन हो, कंक्रीट हो, कर्टसी हो उसमें, क्लैरिटी हो और वो करेक्ट हो. ये जो 7 चीजें है ना आपकी कम्युनिकेशन को बेहतर कर सकती है. वी हैव ऑल्सो द टॉपिक ऑफ काउंसलिंग स्किल्स अलॉन्ग विद कम्युनिकेशन स्किल. सो नाउ वी आर अप टू द काउंसलिंग. सो काउंसलिंग इज अ टेक्निक दैट एम्स टू हेल्प पीपल हेल्प देमसेल्व्स बाय द डेवलपमेंट ऑफ अ स्पेशल रिलेशनशिप बिटवीन द काउंसिलर एंड द पेशेंट, हिज और हर फैमिली मेंबर्स, अ कोलीग और एनी बॉडी हु सीक्स काउंसल. वेरी इंपॉर्टेंट इज टू हेल्प पीपल हेल्प देमसेल्व्स, लोगों की मदद करें कि वो अपनी मदद खुद कर सके. प्लीज बी क्लियर, काउंसलिंग इज नॉट मेंट फॉर टेक डिसीजन ऑन द हाफ ऑफ पेशेंट्स और कोलीग्स. आपको काउंसलिंग कोई भी कर सकता है, आपको अपने कोलीग्स की करनी पड़ सकती है काउंसलिंग, आपको पेशेंट की करनी पड़ सकती है, आपको अपने फैमिली मेंबर्स की डिसीजन मेकिंग में हेल्प करनी पड़ सकती है, बट आपने उसकी जगह डिसाइड नहीं करना. आप उसको प्रोज एंड कॉन्स करोगे, आप उसकी सुनोगे बातें, उसको ये समझाओगे कि वो अपना फैसला खुद ले, किस तरह ले, उसको पॉजिटिव नेगेटिव्स बता के उसकी हेल्प करें बस, लेकिन फाइनल डिसीजन उसी को लेने दें. प्लीज अ डॉक्टर इज नॉट एट द प्लेस ऑफ कि वो पेशेंट के फैसले करे, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है. सम ऑफ द कॉमन सिनेरियोज वेयर दिस स्किल कैन बिकम अ यूजफुल इंटरवेंशन इंक्लूड ब्रेकिंग बैड न्यूज टू द पेशेंट और देयर फैमिली, सच एज अनाउंसिंग दैट द बायोप्सी रिपोर्ट हैज रिवील्ड अ मैलिग्नेंसी और दैट द कार्डियोपल्मोनरी रेसुसिटेशन हैज फेल्ड टू रिवाइव द पेशेंट. काउंसलिंग बहुत सारे जगहों पे काम आती है, बहुत सारी जगहों पे करनी पड़ती है आपको. सो बेसिकली द काउंसलिंग सेशन जो होता है, दिस इज एम्ड एट एस्टेब्लिशिंग अ रिलेशनशिप ऑफ म्यूचुअल ट्रस्ट एंड केयरिंग इन विच पेशेंट फील्स सिक्योर एंड एबल टू एक्सप्रेस देमसेल्व्स इन एनी वे और फ्रॉम नेसेसरी. आप एक ऐसा रिलेशनशिप डेवलप करें, सबसे पहले काउंसलिंग अचानक नहीं आप कर सकते हैं. काउंसलिंग के लिए एक आपको रिलेशनशिप डेवलप करना पड़ता है ट्रस्ट का और केयर का बिटवीन द डॉक्टर एंड पेशेंट. देन गिविंग पेशेंट और देयर फैमिलीज अ चांस टू सी क्लैरिफिकेशन एंड एक्सप्लेनेशन ऑफ टर्म्स, इश्यूज एंड मिसगिविंग्स. प्रोवाइडिंग एन अपॉर्चुनिटी टू पेशेंट्स और हूएवर इज बीइंग काउंसल्ड टू फ्रीली एक्सप्रेस हिज और हर फीलिंग्स एंड इमोशंस. सुन लें पहले उसको, अपॉर्चुनिटी दें, उसको क्या पता है उस बारे में जिसमें वो काउंसलिंग चाहता है. प्रोवाइडिंग ऑफ रीअश्योरेंस, अ
achieving a deeper and a clearer understanding of a health related issue based on scientific and evidence based data. आपने clear understanding देनी है और scientific based information देनी है. Identifying the various choices and options alongside their pros and cons through a process of discussion and dialogue between the counselor and the patient. Making a decision or reaching a solution that is considered most suitable. Seeking support of a counselor for the mobilization of the resources required to implement the solution. आपने डिसीजन नहीं करना लेकिन आप हेल्प कर सकते हैं उन रिसोर्सेज को जो उसको हेल्प कर सकें सॉल्यूशन में. लर्न द नेसेसरी स्किल्स टू कोप और डील विद द इशू. इफ अ मेडिकल स्टूडेंट और अ डॉक्टर ऑप्ट्स टू टेक अप द रोल ऑफ काउंसलर ही और शी नीड्स टू डेवलप एंड एग्जिबिट द फॉलोइंग एट्रीब्यूट्स. अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड. सॉरी वेरी इंपॉर्टेंट. You should be having a deep and positive feelings for your patient, non-judgmental and trusting. चाहे वो कितनी negativity के साथ आपके पास आया है, आपने please एक non-judgmental और trust का relation रखना है उसके साथ. Empathetic understanding करनी है, उसको सुनना है और empathize करना है. सो एम्पैथिक आपने रिस्पॉन्स रखना है उसके साथ, उसको एम्पैथाइज करना है अच्छे से. वार्म्थ एंड जेन्युइन रहना है आपने पेशेंट के साथ बाय अवॉइडिंग ओवर एम्फेसिस ऑफ योर प्रोफेशनल रोल. स्टीरियोटाइप बिहेवियर्स बाय बीइंग स्पॉन्टेनियस ओपन एंड नॉन डिफेंसिव रिमेनिंग रिस्पेक्टफुल एंड टैक्टफुल. द काउंसलर वुड बी एबल टू शो वार्म्थ एंड जेन्युइनिटी टू देयर पेशेंट. And clarity, it's also very important. The counseling relationship should remain clear and without mystery to the patient. As a counselor, you are required to be clear and explicit. Also, encourage patient to be similarly explicit in his requirement. This would ensure a successful communication. And the focus should be here and now. While doing counseling, forget whatever happened in the past. Don't overestimate, give hopeful estimations about the future. Focus the patient on here and now. The distressed patient would like to talk excessively about their past in order to avoid the reality of the present. As counselor, you need to help identify present thoughts and feelings to enhance problems, solving attitudes on the basis of here and now, and focus on the present day issues. आप प्रेजेंट पे फोकस करेंगे, हेयर एंड नाउ पे करेंगे कि अभी जो हो सकता है हम वो मुमकिन करें. देयर आर सर्टेन थिंग्स व्हिच आर डू नॉट ऑफ काउंसलिंग. डू नॉट आस्क व्हाई क्वेश्चन. इंटरोगेट नहीं करें कि अच्छा अगर ये इतना बुरा हुआ तो क्यों हुआ, इसकी क्या वजह थी. ऐसी सेंटेंसेस जो है ना काउंसलिंग में ये अच्छे नहीं लगते हैं, तो आपने व्हाई क्वेश्चन नहीं करना है. डू नॉट यूज शुड और ऑट. ये कहना कि ऐसे ही होना चाहिए था या ऐसे क्यों नहीं हुआ. अवॉइड करें ऐसी चीजों को. डोंट ब्लेम योर पेशेंट. डोंट ऑटोमेटिकली कंपेयर द पेशेंट्स एक्सपीरियंस विद योर ओन. कभी भी ये कंपैरिजन नहीं करना आपने, ठीक है. एंड डोंट इनवैलिडेट पेशेंट्स फीलिंग. उसकी फीलिंग को इनवैलिडेट नहीं करें. मिसकंसेप्शंस क्या है काउंसलिंग के कॉमन. इट रिमार्क्स पीपल लेस इमोशनल. It involves giving direct advice to the patient and attempts to solve problem of them. ये मैंने पहले भी discuss किया है आप लोगों से कि direct advice नहीं देनी. हाँ, उसको इतनी help करें कि वो खुद से अपनी help कर सके. It involves challenging a patient's feelings and perception. No, it does not involve. So counseling is an activity which implies need of the counselor to make people feel and functional better. No, counseling में ये होता है कि आप उसको help कर रहे हैं. ये basically misconceptions है उसकी के लोग समझते हैं कि काउंसलिंग का ये मतलब है कि बंदा बेहतर हो जाता है या वो अपनी जो है ना उसकी जगह हम फैसले करते हैं. नो, काउंसलिंग में आप अगले को हेल्प कर रहे हो बस, कि वो अपनी मदद खुद करे. और एक्टिविटी जो है वो काउंसलर
टू मेक पीपल फील एंड बेटर उसकी एक्टिविटी नहीं है. बेसिकली वो जस्ट आपको आपका जो प्रॉब्लम है उसको लिसन करना और उसके लिए सोल्यूशन तक पहुंचाना आपका काम है. सो दिस इज ऑल अबाउट कम्युनिकेशन स्किल्स एंड काउंसिलिंग स्किल्स. यू शुड ऑल्सो लर्न दीज टॉपिक्स फ्रॉम योर बिहेवियरल साइंसेज बुक. आई होप यू पीपल विल लाइक द लेक्चर. सो इफ यू लाइक प्लीज लाइक अवर चैनल. थैंक यू.